बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत नाज़रीन और सामीन, एक बहुत अच्छी वीडियो के साथ फिर हाज़िर हूँ और आज की वीडियो को भी आपने पूरा देखना है क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत ही ख़ास। आजकल मौसम है खुश्क सर्दी का और इस सर्दी का कमाल ये है कि हर तरफ खांसी नज़ला ज़ुकाम की आमद है। हर आने वाला दूसरा तीसरा मरीज़ गले की खराबी का और बलगम मलेशिया की ज़्यादती का शिकार हो रहा है। तो ऐसे में सोचा है कि आपको कुछ ऐसा नुस्खा दे दूं कि आप याद करते रहें, लेकिन याद आप तभी करेंगे जब आप मेरे चैनल को कर देंगे लाइक और सब्सक्राइब। तो जनाब, इस मौसम का एक बहुत अच्छा तोहफा, इस तोहफे को आपने दो तरीक़ों से इस्तेमाल करना है। पहला तरीका तो यह है कि वो ख़वातीन और हजरात जिन्हें बहुत ज़्यादा सर्दी महसूस होती है, ठंड बहुत लगती है, उनके लिए कुछ इस तरह से है कि आपने कलवंजी के लेने 8 से 10 दाने और उनको पीस कर आटे में जिससे आप रोटी बनाएंगे उसमें डाल दें पीस कर, और उस रोटी को आपने रोज़ाना दिन में कम अज़ कम एक मरतबा ज़रूर इस्तेमाल करना है। तो जब आप ये इस्तेमाल करेंगे तो कुछ टाइम के बाद आपके अंदर से ठंडक के असरात बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और आप हो जाएंगे बिल्कुल सेहतमंद। और दूसरा तरीका उन लोगों के लिए है जिन्हें खांसी ज़ुकाम और बलगम की बहुत ज़्यादती है और वो चाहते हैं कोई ऐसा सिरप हो, कोई ऐसी टैबलेट हो जिसके इस्तेमाल के बाद उनकी बलगम और उनकी छाती बिल्कुल साफ़ हो जाए, उन्हें सांस का कोई मसला न रहे। तो उनके लिए आपने करना कुछ इस तरह से है कि जब भी आप कहवा बनाएं सब्ज़ चाय का, उसके अंदर 8 से 10 दाने कलवंजी के डाल लें और उस कहवे को कम से कम 5 से 7 मिनट तक पकाएं और उसके बाद गरम गरम पी लें। इतना आसान काम, और जब आप पी लेंगे तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर से बलगम और मलेशिया की ज़्यादती ख़त्म हो जाएगी। तो सेहत की बात के साथ आज की वीडियो बस यहीं तक, मिलेंगे अगली वीडियो तक। तब तक आपने करना कुछ ऐसा है कि मेरे चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। अल्लाह निगहबान।